दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपको ड्राई कफ की समस्या है, मतलब सूखी खांसी आती है और साथ साथ में अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, बहुत ज़्यादा आपका नाक बहता है, या अगर आपको एलर्जी टाइप की कफ आती है, तो उस केस में आपके लिए कौन सी सिरप बेस्ट रहेगी। जी हाँ दोस्तों, आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ जीडेक्स सिरप का। इसको आप देख सकते हैं, जीडेक्स सिरप जो कि वर्क हार्ड नामक कंपनी इसको बनाती है। ये 100 ml की सिरप है और इसकी MRP लगभग 108 रुपये के आसपास है। अगर इसके मेन इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनेरामाइन मिलेट, इसमें 2 तरीके के केमिकल्स डाले जाते हैं। दोस्तों अब इसके इस्तेमाल की बात कर लेते हैं। तो जैसा कि शुरुआत में मैंने बता दिया, अगर आपको ड्राई कफ की समस्या है, मतलब सूखी खांसी आती है, या अगर आपके गले में इरिटेशन होता है, या अगर आपको एलर्जिक कफ है, या आपकी नाक बहती है, या अगर आपको छींकें आती हैं, तो उस केसेस में जीडेक्स सिरप बहुत अच्छा होता है। इन्हीं तमाम केसों में डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। और अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसको आप लेते हैं तो आपको हल्की फुल्की नींद आती है ज़्यादा, और हो सकता है आपका स्टमक अपसेट हो जाए। हालांकि ऐसा होता नहीं है। जब इसका ओवरडोज आप लेते हैं तो आपकी नींद बढ़ जाती है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। दोस्तों अब जान लेते हैं इसको लेना कैसे है। तो जो बड़े लोग हैं, एडल्ट हैं, जो वो 10 ml सुबह, 10 ml शाम, या अगर उनको ज़रूरत हो, ज़्यादा खांसी आ रही है तो 3 से 4 टाइम ले सकते हैं। 7 से 8 साल उम्र के बच्चों को 5 ml दे सकते हैं। अगर उससे छोटे बच्चों को देना है या अगर किसी प्रेग्नेंट महिला को देना है तो उस केसेस में आपको सबसे पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, उसके बाद इसका इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों ये रहा जीडेक्स सिरप के बारे में सब कुछ। आशा करता हूँ इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।